औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल मौसम के चेंज होते ही माल लोगों को खांसी शुरू हो जाती है। पहले वो थोड़ी थोड़ी खांसी महसूस करते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे मौसम सर्दी में तब्दील होगा खांसी भी बढ़ती जाएगी। और ये हालत होती है कि सर्दियों में मस्जिद में अगर एक तरफ से खांसी की आवाज़ आई है तो आप महसूस करेंगे पूरी मस्जिद आहिस्ता आहिस्ता खांसना शुरू हो जाती है। ये एक तो ये होता है कि इसमें हमारी बद परहेज़ी का ज़्यादा दखल होता है कि हम मौसम के मुताबिक अपने कपड़ों को, अपनी खुराक को, अपने पानी के दर्जा हरारत को चेंज नहीं करते। आजकल के मौसम में हमेशा पानी कम ठंडा इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन आप देखें बच्चे जो है वो ज़िद करते हैं कि बहुत ठंडा होना चाहिए, तो वो ठंडक जो होती है वो इंतहाई नुकसान पहुंचाती है, फेफड़ों को भी नुकसान पहुंचाती है, आपके गले को भी नुकसान पहुंचाती है। ये जो नुस्खा मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा, ये आपके गले का इलाज भी है और फेफड़ों का इलाज भी है। और पुरानी से पुरानी खांसी जो किसी दवाई को नहीं मानती, इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक उसको भी इंशाल्लाह इस नुस्खा से शिफा अता फरमाएंगे। करना सब कुछ अल्लाह पाक ने होता है, ये नुस्खे भी अल्लाह पाक की अताएँ हैं। तो एक तो अपने माहौल को ठीक करें, अपने खाने पीने की चीज़ें, ये तली हुई चीज़ें, ये तेज़ मिर्च मसाले और बाज़ारी चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए। और दूसरा, एक्सरसाइज को ज़रूर अपनाना चाहिए ताकि आपके जिस्म के पूरे पट्टे, आपके फेफड़े, आपका दिल, आपकी हर शय एक्सरसाइज से मजबूत हो और आप एक बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें। ये इसलिए मैं ज़ोर देता हूँ वर्जिश पे कि आप में क़ुव्वत मुदाफ़ियत इंशाल्लाह पैदा होगी। एक्सरसाइज से आपके जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा होगी, जो छोटी मोटी अमराज का खुद ही इलाज का होता है। और अगर आप सुस्त हैं, कमज़ोर हैं, आम रूटीन में मतलब हार्ड वर्कर नहीं है, तो आपका जिस्म भी कमज़ोर है, आपके जिस्म का हर हिस्सा भी कमज़ोर है। जब उस पर कोई खुदा ना खास्ता वायरस छोटा सा भी अटैक करता है तो वो मुदाफ़ियत करने के काबिल नहीं होता। तो जब अटैक होता है तो बंदा उसमें मुलव्वस हो जाता है, बंदे को वो पकड़ लेता है और फिर वो बीमारी की सूरत में ज़ाहिर होता है। फिर इलाज पे हज़ारों रुपए हम खर्च करते हैं और जो मुश्किल उठाते हैं, जो तकलीफ़ उठाते हैं, वो इससे अलग है। तो आप ये नुस्खा नोट करें और बनाएं। अदरक 150 ग्राम, गुड़ 250 ग्राम, गुड़ अगर पुराना हो तो और भी अच्छा है, ज़ीरा सफ़ेद 20 ग्राम, हल्दी 20 ग्राम और मिर्च स्याह 20 ग्राम। मिर्च स्याह, हल्दी और ज़ीरा को बिल्कुल बारीक कर लें, गुड़ को कूट कर छोटा छोटा काट कर कूट लें। अब सबसे पहले आपने जो अदरक है उसको नमक में अच्छी तरह नमक से उसको साफ़ करके धो लेना है, पानी से फिर साफ़ कर लें। कढ़ाई में गुड़ को डालें, उसमें अदरक भी डाल दें। जब उसका गुड़ का पानी पहले वो पिघल जाएगा, सारा पानी की सूरत इख्तियार करेगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो गाढ़ा होता जाएगा। जब उसका पानी ख़त्म हो जाए तो उसमें बाकी चीज़ें ज़ीरा, स्याह मिर्च और हल्दी ये मिलाएं। और जब वो इस काबिल हो जाए कि उनकी गोलियां बनाई जा सकें तो उनको आग से उतार लें और ठंडा होने पे उसकी गोलियां छोटे बेर के मुताबिक बनाएं। ये दिन में सुबह, दोपहर, शाम एक एक गोली आप चूस सकते हैं, खा भी सकते हैं। अगर खांसी की शिद्दत है तो इससे ज़्यादा बार भी आप दिन में इस्तेमाल कर सकते हैं, ये कोई नुकसानदेह चीज़ नहीं है। अल्लाह आपको खुशियाँ अता फरमाए और खुशियाँ अता करने वाला बनाए। आप मेरे लिए दुआ फरमाएं, मैं आपके लिए दुआ गो हूँ। आमीन सुम्मा आमीन।